सीधा लेट लो, सीधा जो पेट लो। ये वाला इससे उभरा हुआ है, मैं बता रहा था ना, यहाँ पे पिलो लगा के लेट रहे हो ना, पिलो लगा के लेट रहे हो ना, इस हिस्से पे नहीं लगाया था, क्यों बताया नहीं गया था? ठीक है, गहरी सांस लो, थोड़े से गहरी सांस लोगे, धीरे छोड़ोगे, जैसे धीरे छोड़ो, ठीक है, हाथ नीचे लो, धीरे छोड़ो, सीधा ठीक है, धीरे छोड़ दो, रिलैक्स, धीरे छोड़ दो, बिल्कुल धीरे छोड़ दोगे, बिल्कुल रिलैक्स, छोड़ो, रिलैक्स हो जाओ, ठीक है, यहाँ कोई दिक्कत है? केवल गहरी सांस लो, आगे ही पीछे हो रहा है, केवल पीछे रखो, और ठीक है, अभी एक एक्सरसाइज बता रहा हूँ, फिर उसके बाद बता रहा हूँ।